Hello students, good morning all of you. How are you? Are you fine? Very good. First of all, date 16/11/20 SW, then day is today Monday. Sound of vowel, read and write. आज आपको हम पढ़ाएंगे साउंड ऑफ वॉवल। देखो यहाँ पे लिखा है ओ बी ओप, ये ओप की फैमिली लिखा है यहाँ पे। ओ डी ओट, ओट की फैमिली के बारे में पढ़ेंगे हम, ठीक है। चलो स्टार्ट करते हैं। ओ बी ओप। आपको पता है ओ की साउंड ओ होती है, बी की साउंड ब। तो देखो जे की साउंड ज, ओ ब जॉब। एम की साउंड होती है म ओ ब मॉब। आर की साउंड होती है र ओ ब रो। ओ डी ओट, ओ की साउंड ओ, डी की साउंड ड। अब हम ओट की फैमिली के बारे में पढ़ेंगे। सी की साउंड होती है क, ओ ड कोड। आर की साउंड होती है र ओ ड रोड। जी की साउंड ग, ओ ड गॉड। अब आप पढ़ेंगे ओ जी, ओक की फैमिली के बारे में। ओ की साउंड ओ, जी की साउंड ग। डी की साउंड होती है ड, ओ ग डॉग। जे की साउंड ज ओ ग जॉग। एल की साउंड ल ओ ग लॉग। अब देखो ओ पी ओप की फैमिली के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। एम की साउंड म ओ प मोप। पी की साउंड प ओ प पॉप। टी की साउंड होती है ट ओ प टॉप। ओ टी ओट, टी की साउंड ट। सी की साउंड क, ओ ट कॉट, सी ओ टी कॉट। एन की साउंड न ओ ट नॉट। डी की साउंड ड ओ ट डॉट। ओ एक्स ऑक्स। एफ की साउंड फ ऑक्स फॉक्स। बी की साउंड ब ऑक्स बॉक्स। ठीक है बच्चों, आप फोनिक साउंड के हेल्प से पढ़ सकते हो अच्छे से इनको, और अपनी कॉपी पे अच्छे से राइट करना है और उनको रीड करके लिखना है।